आज हम लोग आए थे बर्गर सिंह की, यहाँ का बर्गर टेस्ट करने, चिकन बर्गर। ये लोकेशन पड़ती है मेरी फिश वन के यहाँ CCTV मार्केट लगती है, वहाँ पे हम आपको टेस्ट करके बताएंगे चिकन बर्गर कैसा है खाने में। ओके देन बताते हैं। इसलिए अब हमारा चिकन बर्गर बन के रेडी हो चुका है, हम हमको टेस्ट करके बताते हैं कैसा है। यार बहुत मस्त है, बहुत ही क्रिस्पी और स्पाइसी है, मज़ा आ गया।